हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ हाउ टू ऐड अ कस्टम रिंगटोन इन एनी एंड्रॉयड डिवाइस। सो लेट्स स्टार्ट। आपको अपनी सेटिंग्स ओपन करनी होगी और यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन और यहाँ पर रिंगटोन का ऑप्शन आता है, उस पर क्लिक करें। सिम 1, यहाँ से आप कोई सी भी रिंगटोन लगा सकते हैं। मैं एक बार आपको करके दिखा देता हूँ। मैं ये लगाऊंगा। यहाँ पर हमारी रिंगटोन ऐड हो चुकी है। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।